अगर आज इस डायनासोर को तोड़ने पर चुड़ैल का बेटा नहीं मिला तो चुड़ैल मेरे पूरे परिवार को कच्चा चबा जाएगी। तो चलो देखते हैं इस डायनासोर को तोड़ने पर चुड़ैल का बेटा मिलता है या नहीं। अरे इसमें तो कुछ भी नहीं है। अब इस डायनासोर के असली अंडे को तोड़ कर देखता हूँ, हो सकता है इस असली अंडे में ही चुड़ैल का बेटा मिल जाए। अरे यह क्या, इस डायनासोर के अंडे में भी चुड़ैल का बेटा नहीं है। अब अगर इस नकली अंडे में भी चुड़ैल का बेटा नहीं मिला तो फिर चुड़ैल मेरे पूरे परिवार को कच्चा चबा जाएगी। अब इस नकली अंडे में चुड़ैल का बेटा मिलेगा या नहीं, उसको देखने से अच्छा हुआ इस नकली अंडे में चुड़ैल का बेटा मिल गया, वरना फिर आज तो चुड़ैल मेरे पूरे परिवार को कच्चा ही चबा जाती।